असलकुम नाजरीन आप देख रहे हैं माई यूट्यूब चैनल की जाना मैं कौन नाजरीन आज हम आपको पाकिस्तान के शहर मुल्तान शरीफ में दरबार आलिया हज़रत शेख़ मोहम्मद आली वली की जियारत करवाएंगे नाजरीन दरबार आलिया शेख मोहम्मद आली वलील हाउद्दीन जिक्रिया यूनिवर्सिटी से तकरीबन दो किलोमीटर के फ़ासले पर है मेन रोड पर साइन बोर्ड भी लगा हुआ है जिसे आप देख सकते हैं नाजरीन साइन बोर्ड पर एक तीर का निशान आपको वाज तौर पर बता रहा है के दरबार आलिया शेख मोहम्मद अली वली किस सिमत में है नाजरीन आपको बताते चलें कि शेख मोहम्मद अली वली हज़रत बहाउद्दीन जिक्र मुल्तानी रहतल आल के ख़लीफ़ा हैं नाजरीन दरबार आलिया पर हाज़िर होकर लोगों से हमें जो मालूम मिले वो हम आपके साथ शेयर करते हैं नाजरीन कराम आपको बताते चलें कि दरबार आलिया शेख मोहम्मद आली वलियाल्ला के करीब तकरीबन 700 साल पुराना कुआं है जो हमने आपको वीडियो के शुरू में दिखाया है नाजरीन अगर हम बाबा जी की करामात की बात करें तो लोगों से हमें मालूम हुआ कि एक शख्स अपने बेटे के हमरा बाबा जी के दरबार पर हाज़िर हुआ हाज़री देने के बाद उस शख्स का बेटा खेलता हुआ कुएं के करीब पहुंच गया और कुएं के अंदर झांकने लगा देखते ही देखते वो बच्चा कुएं में जा गिरा जिसके बाद बच्चे के बाप ने भी कुएं में छलांग लगा दी नाजरीन लोगों ने बताया कि कुएं में गिरने के बाद जब दोनों बाप बेटा बाहर निकाले गए तो उनको खराश तक न आई थी और दोनों बाप बेटा ज़िंदा सलामत थे नाजरीन हम आपको दरबार आलिया शेख मोहम्मद अली वलियाल्ला के दरबार की जीारत करवा रहे हैं जो यूनिवर्सिटी से तकरीबन दो किलोमीटर के फासले पे है मुल्तान की मशहूर यूनिवर्सिटी नाजरीन बहाउद्दीन ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी से तकरीबन दो किलोमीटर के फ़ासले पर है और मेन रोड पर साइन बोर्ड भी लगा हुआ है नाजरीन कराम लोगों ने हमें बताया कि शेख मोहम्मद अली वलियाल्ला को हज़रत बहाउद्दीन जिक्र मुल्तानी रहमत इशारा दिया था कि आप हाउदीन जिक्रिया यूनिवर्सिटी के करीब जगह पर पड़ाव करेंगे और नाजरीन लोगों ने बताया कि शेख मोहम्मद अली वलिया ने अपने मुर्शद के कहने पर इसी जगह आकर दीन की खिदमत की नाजरीन दरबार के साथ एक कब्रस्तान है दरपारे आलिया शेख मोहम्मद अली कब्रिस्तान के अंदर है नाजरीन दरबार आलिया शेख मोहम्मद आली वली के करीब एक मस्जिद भी है नाजरीन आपको ये भी बताते चलें कि दरबार आलिया शेख मोहम्मद आली वली के दरबार पर लोग हर जुमेरात चला चिराग जलाने आते हैं और अपने मन की मुरादें हासिल करते हैं ये नाजरीन वीडियो में आप देख सकते हैं कि हर जुमेरात ये चिराग चलाए जाते हैं लोग दूर दूर से आते हैं नाजरीन लोगों ने ना हमें बताया कि इस दरबार पर लोग सिंध से भी आते हैं और सिंध के लोग भी यहाँ पर हाजिर होकर अपनी मुरादें हासिल करते हैं नाजरीन लोगों ने बताया कि दरबारे आलिया शेख मोहम्मद अली वली पर ज़रत बहाउद्दीन जिक्रिया मुल्तानी रहत का फैस चलता है <वारी> नाजरीन आपको बताते चलें लोगों ने हमें बताया कि दरबारी आलिया शेख मोहम्मद अली वल्ला पर कवाली भी होती है और लंगर का वसी इंतज़ाम होता है नाजरीन लोगों ने हमें बताया कि यहाँ से बहुत से लोग फैज़ पाते हैं और इनका फैज़ बहुत दूर तक फैला हुआ है जिससे हज़ारों लोग मुस्फ़ी हो रहे हैं नाज्रन कहते हैं कि किसी जगह या इलाके को आबाद करने की कोशिश में बहुत से मसाइल दरपेश आते हैं जिनमें से कुछ तो बर्दाश्त हो जाते हैं लेकिन कुछ मसाइल ऐसे भी होते हैं जिन्हें बर्दाश्त करना हर किसी के बस की बात नहीं होती नाज़री आप देख सकते हैं कि अल्लाह वाले हर किस्म के मसाइल में खुद को ढाल लेते हैं नाजरीन मज़ीद वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन के बटन को क्लिक करें